गाइस, और यही नहीं, आज हमारे चैनल ने 15 सब्सक्राइबर्स अर्न कर लिए एंड ऑल्सो न्यू ईयर। सॉरी मैं कुछ दिन लेट हूँ, बट स्टिल हैप्पी न्यू ईयर। हेलो गाइस, तो क्या आपको पता है कि वो कौन सा जानवर है जो सबसे ज्यादा शक्तिशाली यानी पावरफुल, जो सबसे ज्यादा पावरफुल है? तो वैसे तो हर लिविंग बीइंग का रहने का गुजारा ह्यूमंस ही है, क्योंकि वो ही किसी को इंस्टिंक्ट कर सकते हैं बिना लड़े वड़े उन्हें किसी चीज के यूज किए। बट वही थैनोस है। बट हाँ, कुछ ऐसे हैं जो किसी को भी ऐसे ही उड़ा देंगे। हाँ, ऐसे ही। तो आपको ना ये जो जानवर है ना, यह किसी बॉडी बिल्डर से कम नहीं, और ये आपको अपनी नानी याद दिला सकते हैं। तो लेट्स बिगिन। पहले के दो डॉग्स होने वाले। तो नंबर 10 पे है डोगो आर्जेंटिनो। डोगो आर्जेंटिनो डॉग्स की भी एक खतरनाक प्रजाति में से है, लेकिन वो एक एनिमल की सबसे ज्यादा पावरफुल यानी शक्तिशाली भी स्पीशीज में से है। यह ब्रीड ओरिजिनली हंटिंग के लिए डेवलप हुई थी, लेकिन लोग इसकी स्ट्रेंथ से इतना इम्प्रेस थे कि ने इसे बुल बेटिंग यानी ब्लड स्पोर्ट्स में भी लगा दिया। और यही नहीं, ये काफी ज्यादा अच्छे भी कर लेते हैं, और ये काफी ज्यादा अग्रेसिव होते हैं, लेकिन अच्छी ट्रेनिंग के संग ये एक अच्छे फैमिली पेट्स बन सकते हैं। और वैसे ये ब्रीड काफी ज्यादा कम है, ये एक्सटिंक्शन के फेस कर रही है, लेकिन आजकल इसकी प्राइस इंडिया में काफी है। ये एक्सपेंसिव ब्रीड्स की भी कैटेगरी में आती है। तो अगर तुम लोग इसे लेना चाहते हो तो थोड़ा सा करना पड़ेगा, लेकिन इसकी ट्रेनिंग में भी काफ़ी ज़्यादा देरी लगेगी, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा स्टबर्न ब्रीड है और ये एग्रेसिव भी हो सकती है। और यही नहीं, ये इतनी पावरफुल है कि लोगों को इसे चेन से बांध के रखना पड़ता है, क्योंकि इसकी ब्रीडिंग में काफ़ी ज़्यादा डॉग्स लगे हुए थे, वो भी काफ़ी ज़्यादा मस्कुलर थे। और यही नहीं, डोगो आर्जेंटिनो इतने मस्कुलर है कि माना जाता है कि उनकी बाइट फोर्स चीते से ज़्यादा है, मीन्स 500 PSI, और ये काफ़ी ज़्यादा पावरफुल भी है। अगर आप अपनी कार में फंस गए हैं और आपके पास एक डोगो आर्जेंटिनो है, तो क्या कहते हैं वो, आप बस अपनी विंडो ओपन कर दीजिए और आपका डोगो आर्जेंटिनो आपकी कार खींच लेगा। तो यार, इस ब्रीड के डॉग काफ़ी ज़्यादा मस्कुलर है, और इसका ब्रीडिंग में लगे थे ग्रेट डेन, कोर्डोबा फाइटिंग डॉग, स्पेनिश मैस्टिफ, बुलडॉग, बुल टेरियर एंड और भी काफ़ी ज़्यादा ब्रीड्स। और वैसे तो ये ब्रीड बिल्कुल भी फेमस तो नहीं है, लेकिन आपको काफ़ी ज़्यादा इंडियन ब्रीड्स जैसे कि गलडोंग एंड बुली कुत्ता ऐसे ही देखने को मिलेगी, वैसी ही वाइट चीज़ों में। और क्योंकि लेकिन पुराने ज़माने में इसका क्रेज़ हर फैमिली को था, आजकल शायद ही कोई पालता है। आजकल तो इसे हार्डकोर डॉग लवर्स ही पालते हैं, क्योंकि यार ये कुछ डॉग लवर्स ऐसे होते हैं कि मेरे को ऐसी डॉग ब्रीड पालनी है। तो ये काफ़ी ज़्यादा मस्कुलर भी है, और अगर आपने उसे ट्रेनिंग दी तो इतना अग्रेसिव बन जाएगा, आपको उसे लोहे की चेन से बांधना पड़ेगा। नंबर 9 पे है एलाबाई डॉग। अब एलाबाई डॉग एक ऐसी डॉग ब्रीड है जो काफ़ी ज़्यादा एक बड़े से वाइट लैब्राडोर जैसी दिखती है, लेकिन धोखा मत खाना इसकी अपीयरेंस से, क्योंकि ये जो ब्रीड है ये बहुत
बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है। और अगर आपको उसके 3 एज में ऐसा ही लगेगा कि एक लैब्राडोर ये काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव लैब्राडोर है, लेकिन ये जो डॉग ब्रीड है ये वैसी नहीं है। इसका बाइट फोर्स है 500 से लेके 417, जो काफी ज्यादा है। इनफैक्ट ऑलमोस्ट ये शेर से भी ज्यादा है, क्योंकि ये जो ब्रीड है ये असल में ये डोगो अर्जेंटीनो जैसे ही इसके भी ऊपर हमें लोहे की चेन डालनी पड़ती थी अगर ये आउट ऑफ कंट्रोल हो जाए। लेकिन इस डोगो अर्जेंटीनो से खतरनाक बात, यह ब्रीड ऐसे कोट कलर्स में आपको देखने को मिलेगी। एक तो आपको एकदम शेर की ही याद दिला देगी। तो यार इस ब्रीड से ना आपको मैस नहीं करना चाहिए, क्योंकि वरना ये आपको भगा भगा के पागल कर देगी। वैसे काफी ज्यादा फास्ट भी है, तो इनसे डरना चाहिए। डोगो अर्जेंटीनो जैसे इसे भी काफी ज्यादा कम पाला जाता है, लेकिन डोगो अर्जेंटीनो को एक जगह का, लेकिन इसे आज भी सेंट्रल एशिया के गांव में पाला जाता है, क्योंकि एक हर्डिंग ब्रीड थी। लेकिन उन हर्डर्स को नहीं पता था कि ये ब्रीड एक दिन एक जायंट बीस्टनिक बन जाएगी, क्योंकि ये वैसे एक और चीज, ये जो डॉग ब्रीड है ये काफी ज्यादा पुरानी डॉग ब्रीड्स में से भी है, क्योंकि ये काफी ज्यादा एंशियंट है। और ये वन ऑफ द फर्स्ट शेपर्ड ब्रीड्स में से भी है जो हर्डिंग के लिए यूज किए जाते थे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये जो डॉग ब्रीड है ये भी एक्सटिंक्शन के फेज को गुजर रही है, जस्ट लाइक द डोगो अर्जेंटीनो। लेट्स मूव ऑन टू नंबर 8। नेक्स्ट नंबर पे है चिंपैंजी। अब कुछ लोग तो हंस ही रहे होंगे, जैसे कि इस फोटो में मैंने चिंपैंजी को हंसते हुए दिखाया। ऐसा नहीं है, स्लाइटली चिंपैंजी थोड़ा सा ठग लाइफ भी है। हाँ बिल्कुल सही, चिंपैंजीज एक पैक में रहते हैं और इनका पैक काफी ज्यादा पावरफुल है। उधर एलाबाई एंड डोगो अर्जेंटीनो के ये चेन्स, लेकिन ये पेट्स नहीं है, ये एक पेड़ को तोड़ सकते हैं अपनी दो उंगली मारते हुए। ओके, नेक्स्ट नंबर 7 पे है ब्लैक पैंथर। वो एवेंजर वाला ब्लैक पैंथर नहीं, ये ही वाला ब्लैक पैंथर जो थोड़ा सा लेपर्ड जैसा दिखता है, लेकिन लेपर्ड से इतना सा अमाउंट कम पावरफुल है। लेकिन ये जो ब्लैक पैंथर है इसका बाइट फोर्स भी कतई ज्यादा है भाई। मैं बता ही नहीं सकता हूँ। ये ब्लैक पैंथर इतने पावरफुल होते हैं कि कुछ तो शेर को भी टक्कर दे सकते हैं यार। इनका बाइट फोर्स है 1100 पाउंड्स, जो लिटरली हाइना के पास है, और ये भी काफी ज्यादा एग्रेसिव बन सकते हैं। तो लेट्स गो एंड तो उससे पहले मैं ये कहना चाहता हूँ कि यार आपको पता है ये सभी एग्रेसिव है, लेकिन यार ये टॉप 10 में तो एग्रेसिव तो होना ही है यार। तो आप लोग ना इसे इग्नोर किया करो। तो हम ना एकदम थोड़ा सा, तो ये जो अब हम ये एग्रेसिव नहीं बोलने वाले हैं इन जीवों के लिए, क्योंकि हम इंसान भी काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव होते हैं। तो ठीक
के अभी हम चलते हैं नेक्स्ट नंबर की तरफ पे। अब वो बंदा चले गया फ्री का ज्ञान बांटते हुए। तो नेक्स्ट नंबर पे है लेपर्ड। हाँ, मैंने उसमें ही बोला था कि लेपर्ड, हाँ, इनसे काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग होते हैं। वैसे तो ये बात एकदम सही है, बट बिल्कुल सही है, क्योंकि लेपर्ड्स का बाइट फोर्स भी उनसे ज़्यादा और उनकी स्ट्रेंथ भी उनसे ज़्यादा है। यानी ब्लैक पैंथर से उनकी ज़्यादा स्ट्रेंथ है। ब्लैक पैंथर का हैवी वेट उसे थोड़ा सा कम बल्कि बनाता है। तो ये जो लेपर्ड है, तो ब्लैक पैंथर के, तो लेपर्ड के जबड़े में फंसने से ज़्यादा अच्छा है कि ब्लैक पैंथर के जबड़े में आप फंस जाओ। और यही नहीं, अगर आप इन्हें अडॉप्ट करना चाहते हो, पहले आप इनके क्लाइमेट पे ध्यान दिया करो, क्योंकि लेपर्ड, अगर आप एक स्नो लेपर्ड ले रहे हैं तो आप उसे ठंड पे रख सकते हैं, लेकिन इनकी प्राइस तो किसी भी एक्सपेंसिव कुत्ते से भी ज़्यादा है। आपको पता है इसकी प्राइस कितनी ज़्यादा है? इतनी ज़्यादा है, लिटरली, आप लिटरली उससे एक हवाई जहाज ले सकते हो। तो यार, एक लेपर्ड खरीदने से ज़्यादा अच्छा है कि आप एक हवाई जहाज ही खरीद लेना। लेकिन लेपर्ड खरीद के भी आपका ही घाटा हो सकता है, क्योंकि बोलूँ, लेपर्ड्स एक तो दे आर नॉट, वो आप पे ट्रस्टी नहीं बनते। अगर बन रहे तो समझ जाओ कि वो लेपर्ड या तो आपके खाने के लिए आया है, या तो आपको पता है किसके लिए? तो मैं खुद ही खाने के लिए, क्योंकि लेपर्ड आर नॉट ट्रस्टवर्दी, वो काफ़ी ज़्यादा चालाक होते हैं। तो अगर लेपर्ड को घर में ला रहे हो तो उसे एक कब से लाओ, क्योंकि कब्स का एग्रेसिव बनने का चांस काफ़ी कम है। और हाँ, और लेपर्ड्स वैसे तो बहुत एग्रेसिव होते हैं, लेकिन कब हुड से ही अगर आप उन्हें लेकर आ जाओगे तो वो किसी को ऐसे ही नहीं अटैक करेंगे जैसे कि ये लेपर्ड कर रहा है। इस आदमी की पैंट फाड़ने की कोशिश कर रहा है ये लेपर्ड। हाँ, तो अगर आप उसे कब हुड से ही सोशलाइजेशन दोगे तो वो काफ़ी ज़्यादा इंटेलिजेंट भी बन सकता है। तो चलते हैं हम नेक्स्ट नंबर 5 की तरफ। 5 पे है ओरंगुटैन। ओरंगुटैन की मीनिंग है मैन ऑफ द जंगल, यानी जंगल का आदमी। वो वाला आदमी नहीं, वो नॉर्मल वाला, वो यानी लीड, जो वैसे तो वही है, सॉरी। लेकिन ओरंगुटैन्स एप्स एंड गोरिल्लास के काफ़ी ज़्यादा क्लोज कजिन्स हैं, क्योंकि ऐसे तो ये काफ़ी ज़्यादा डेंजरस होते हैं, लेकिन अगर इन्हें अच्छे से पीपल के पास आप, अगर ये इन्हें लगता है कि ये डेंजर में नहीं है तो ये अपना एग्रेसिव बिहेवियर नहीं शो करेंगे। भैया, आपने तो उससे बोला था कि आप नहीं बोलोगे। सॉरी यार, तू चले जाना चंडू। हाँ, तो ये जो चीज़ें हैं ना, ये ओरंगुटैन्स में काफ़ी ज़्यादा कॉमन है। तो यार, अगर आप किसी भी ओरंगुटैन को देख रहे हो, ये भी एक्सटिंक्शन के ही फेज से गुजर रहे हैं, तो शायद इसे भी जू में ही कैद किया जाता है। और ये ज़्यादातर तो चाइना में मिलते हैं, हमारा दुश्मनी देश। और हाँ, चलते हैं, और ये काफ़ी ज़्यादा डेंजरस भी है एंड पावरफुल भी होते हैं। नंबर 4 पे है वुल्फ। वुल्फ यानी भेड़िया, जिन्हें इंग्लिश नहीं आती है। वुल्फ्स डॉग्स के काफ़ी ज़्यादा क्लोज रिलेटिव्स हैं, लेकिन डॉग से 1 गुना ज़्यादा खतरनाक है। लेकिन वुल्फ्स, अब मैं उन छोटे से मोटे से कायोटीज की बात नहीं कर रहा हूँ, उन्हें तो शायद एक डोमेस्टिक कैट भी हरा दे। मैं उन जंगली वुल्फ्स की बात कर रहा हूँ
जो लिटरली 4 मिलके एक शेर को मार सकते हैं। और इनका बाइट फोर्स, ग्रे वुल्फ का बाइट फोर्स होता है 1200 पाउंड्स, यानी ये काफी ज्यादा महंगा पड़ सकता है इससे कटवाने में। लेकिन इससे आप कटवा तो लोगे, लेकिन आपकी भी बॉडी में पेन होने वाला है। लेकिन ये जो वुल्फ्स है ना, ये वुल्फ्स ना काफी ज्यादा फियरलेस होते हैं। तो अगर आपके पास कोई भी मशीन हो तो उसे जाके तोड़ने की ही कोशिश करेंगे, क्योंकि वुल्फ्स आर स्विफ्ट। यू नो, स्विफ्ट का मतलब वो काफी ज्यादा तेज हैं, यानी वो कुछ ज्यादा ही भागने में एक्सपर्ट्स हैं। और यही नहीं, वुल्फ्स वैसे तो डरपोक है, लेकिन वो नाइट के टाइम में सबसे ज्यादा हंट करते हैं। नेक्स्ट इज टाइगर। अब कौन टाइगर को नहीं ला सकता है पावरफुल लिस्ट में, यानी सबसे ज्यादा शक्तिशाली है। मैं टोटल 2 बार कह चुका हूँ, बट कोई बात नहीं। टाइगर को यार, वैसे तो टाइगर इतने पावरफुल होते हैं कि वो लिटरली एक ट्रैक्टर को अपनी पीठ पे घुमा सकते हैं। और साइबेरियन टाइगर तो कहीं ज्यादा, वो तो इजीली कर देगा यार। नेक्स्ट नंबर की तरफ चलते हैं। सेकंड नंबर पे है लायन। अबे कौन नहीं लाएगा शेर को पावरफुल लिस्ट में? अगर नहीं ला रहे हो ना, तो यार तुम्हें जानवरों के बारे में कुछ नॉलेज ही नहीं है, थोड़ी सी नॉलेज बढ़ा लो। ये काफी ज्यादा पावरफुल है, टाइगर से भी ज्यादा। लास्ट नंबर की तरफ चलते हैं, जो है ओके इस वक्त सीरियस। नंबर 1 गोरिल्ला। मैंने बोला था कि ओरंगुटैन्स गोरिल्ला के एक क्लोज कजन हैं, और गोरिल्लास जो हैं ये छाती पीटते हैं लिटरली। कौन वो मूवी नहीं याद करता था जिसमें एक मोटा सा गोरिल्ला तबाही करता था? अबे क्या था यार उसका नाम? हाँ, किंग कॉन्ग। यार ये मोटू सा गोरिल्ला हमारी लिस्ट में तो नंबर 1 होना ही चाहिए। मैं अभी भी सीरियस नहीं था, बट स्टिल गाइज आई होप यू enjoyed the video। तो तब तक के लिए बाय बाय।